नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश और आज के वीडियो में हम बात करेंगे सलमान खान की। क्योंकि सलमान खान एक ऐसा आदमी है जो एक बार कमिटमेंट कर देता है फिर वो किसी की नहीं सुनता। तो एक ऐसे ही सलमान खान हमारे यूट्यूब पर भी हैं जिनका नाम है विपिन चामोली, जिन्होंने एक बार कमिटमेंट किया था कि मारुति कार टीन का डब्बा है। उसके बाद ग्लोबल एनकैप कार क्रैश टेस्ट में मारुति ब्रिजा को 4 स्टार रेटिंग प्राप्त हुई। उसके बाद भी वो अपने कमिटमेंट से बाहर नहीं आ पा रहे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप उनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं भी उनका सब्सक्राइबर हूँ, उनके वीडियो देखिए। क्योंकि उनके वीडियो की खासियत क्या होती है, वो अपनी हिंदी फिल्म के आइटम सॉन्ग की तरह होते हैं। यानी उसके अंदर कुछ ना कुछ नॉनवेज आपको देखने सुनने को जरूर मिलेगा। दोस्तों, टाटा नेक्सॉन अगर ग्लोबल एनकैप कार क्रैश टेस्ट में 4 स्टार प्राप्त करती है तो अच्छी बात है। वहीं अगर मारुति ब्रीजा 4 स्टार रेटिंग लेती है तो ये बात कुछ लोगों को हजम नहीं होती। क्योंकि होता क्या है, जब आदमी टाइम से फ्रेश नहीं होता तो गैस उसके दिमाग में चढ़ जाती है और उसके सोचने समझने की शक्ति खत्म हो जाती है और उसको पता नहीं चलता कि वो क्या बोल रहा है और उसके बोलने का उसके सब्सक्राइबर पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। दोस्तों, अगर आप एक बड़ी कम्युनिटी को लीड कर रहे हो तो ये आपकी नैतिक जिम्मेदारी है कि आप सही को सही बोलें, गलत को गलत बोलें, उसके अंदर कोई पार्शियलिटी ना करें। अब जब ग्लोबल एनकैप कार क्रैश टेस्ट में मारुति ब्रिजा ने 4 स्टार रेटिंग प्राप्त कर ली तो विपिन भाई का कहना है कि ग्लोबल एनकैप को कैटेगरी बनानी चाहिए और एक्सीडेंटल कंडीशन के आधार पर कार क्रैश टेस्ट कंडक्ट करवानी चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, जो भी डैमेज होता है दोस्तों वो कार के एक्सीडेंटल कंडीशन पर ही डिपेंड करता है। इसका एक पूरा वीडियो लगभग 1-2 महीने पहले मैंने बनाया था, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। दूसरी बात, विपिन भाई का कहना है कि जो भी कार क्रैश टेस्ट हो रहे हैं वो 110 या 120 की स्पीड पे कंडक्ट होने चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, आपको भी पता होना चाहिए कि इंडिया में मैक्सिमम स्पीड लिमिट अलाउ क्या है। नेशनल हाईवे पे 100 किलोमीटर प्रति घंटा और एक्सप्रेस वे पे बात करें तो 120 किलोमीटर प्रति घंटा का मैक्सिमम स्पीड अलाउ है। अब जब अपन 100 से ऊपर नेशनल हाईवे पे चला ही नहीं सकते तो आप कह रहे हो कि 110 120 पे कार क्रैश टेस्ट कंडक्ट करो, तो उससे फ़ायदा क्या होगा? कोई उस चीज़ का मतलब ही नहीं है जब अपन वहाँ गाड़ी चला ही नहीं सकते। इस स्पीड लिमिट के ऊपर भी मेरा पूरा एक वीडियो है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वो भी काफ़ी अच्छा वीडियो है। तो ये था आज का वीडियो जो कि मारुति ब्रिजा के ग्लोबल एनकैप कार क्रैश टेस्ट के ऊपर बेस्ड था, जो कि मैंने विपिन भाई के विचारों से प्रेरित होकर बनाया। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कोई गिला शिकवा शिकायत हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। थैंक यू वेरी मच।